सर मोर न्यूबॉर्न बेबी को हिकअप्स होची आपण कहले जे ब्रेस्ट मिल्क रे 85% वाटर अछि तो हिकअप्स बेले ताको गोटे दी चम्मच पानी देले हबनी। ब्रेस्ट मिल्क रे पानी संगे न्यूट्रिशन थाए जदि आपण पानी देबे पानी रे पेटटा भरी जिवो जोथि कि तार एडिक्वेट न्यूट्रिशन हि परिबनी एवं हिकअप्स टाइम रे पानी दरकार नै से ऑटोमेटिकली ठीक है बिकॉज इट गोटे डायफ्राम इरिटेशन रादर आम ओवर फीडिंग आम हिकअप्स होची से जगह आम पानी एक्सट्रा देबा कि क्षीर एक्सट्रा पीएबा से जगह हिकअप्स बढ़िबो।